हेलो गाइस, नमस्कारम। अभी मैं ढलान के बारे में बताऊंगा, ढलान पर गाड़ी कैसे चलानी है। तो देखिए, अभी मेरे सामने ढलान है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, मेरी गाड़ी के सामने अभी ढलान है। अभी मैं क्लच दबा दिया है, फर्स्ट गियर डाल रहा हूँ और मैं जैसे ही ब्रेक, अभी मेरा ब्रेक लगा हुआ है, जैसे ही मैं ब्रेक को छोड़ता हूँ देख गाड़ी आगे बढ़ने लगती है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, जब आपको जितनी गाड़ी आगे लेना है उतना आप ब्रेक छोड़ दीजिए। देखिए, मैं धीरे धीरे ब्रेक छोड़ रहा हूँ, गाड़ी धीरे धीरे ब्रेक लगा लिया, गाड़ी रुक गई। फिर देखिए, मैं ब्रेक छोड़ा, फिर गाड़ी चलने लगी। अभी देखिए, फिर ब्रेक छोड़ा, ये गाड़ी चलने लगी। मैंने ब्रेक लगा लिया, गाड़ी रुक गई। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सामने ढलान है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। आपका ये मेरा फर्स्ट गियर डाला हुआ है, क्लच भी दबा हुआ है, लेकिन जैसे ही मैं ब्रेक छोड़ता हूँ, ये देखिए गाड़ी चलने लगी। फिर मैंने ब्रेक लगा लिया, गाड़ी रुक गई। देखिए, फिर मैंने ब्रेक छोड़ा तो गाड़ी चलने लगी। फिर मैं ब्रेक लगा लिया, गाड़ी रुक गई। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है ज़्यादा। जैसे आप सामने गाड़ी चलाते हैं वैसे ही है। सामने प्लेन में आप चला रहे हैं तो आपको एक्सीलेटर देना पड़ता है, जैसे थोड़ा एक्सीलेटर देंगे। तो ये देखिए, मैं प्लेन में लगभग आ गया हूँ। यदि मैं यहाँ ब्रेक लगा लेता हूँ तो ये गाड़ी मेरी रुक जाती है। तो मेरी गाड़ी रुक गई, लेकिन अब आगे बढ़ाऊँगा तो गाड़ी नहीं है। हल्का सा मेरे को एक्सीलेटर देके क्लच छोड़ना पड़ेगा। अभी गाइड्स मैंने आपको सामने ढलान हो उसके बारे में बताया। अब आगे मैं आपको बताने वाला हूँ कि पीछे ढलान हो तो क्या करेंगे, वहीं आपको ध्यान देनी है। आगे यदि ढलान है तो उतना चिंता की बात नहीं है। हेलो गाइड्स, आप देख सकते हैं यहाँ मेरे सामने चढ़ाई है। अभी देखिए, मैंने क्या कर रखा है, फर्स्ट गियर डाल रखा है और क्लच दबा रखा है, साथ में ब्रेक भी दबा रखा है। अब मैं ब्रेक छोड़ता हूँ तो देखिए मेरी गाड़ी आगे नहीं जा रही, पीछे जा रही। यदि पीछे कोई गाड़ी खड़ी होगी तो उसमें टक्कर हो सकती है। फिर मैंने ब्रेक लगा लिया, देखिए तो गाड़ी रुक गई। अब मेरे को आगे लेना है तो क्या है, मेरा गियर फर्स्ट डला हुआ है, क्लच मैंने दबा रखा है, लेकिन मैं जैसे ही ब्रेक छोड़ता हूँ तो मेरी गाड़ी पीछे जाने लगेगी। तो मैं क्या कर रहा, गाड़ी पीछे नहीं लेना, मेरे को आगे लेना। तो अब मेरे को सबसे पहले मेरे को दिक्कत क्या आ रही है कि गाड़ी को पहले रोकना है। तो मैं क्या करेगा इस समय, तो मुझे इस समय हैंड ब्रेक का यूज करना होगा। इसमें दो तरीके हैं, एक तो हैंड ब्रेक लगा सकते हैं, दूसरा और मैं आपको तरीका बताऊंगा क्या करना है। तो सबसे पहले तो देखिए, मैं आपको दूसरे वीडियो में दूसरे कैमरे में आपको दिखा रहा हूँ कि मैं ये हैंड ब्रेक लगा लिया। ये मैंने पैर से मैंने जो ब्रेक दबाया है, इस ब्रेक को मैं छोड़ दूंगा और अपना पैर है, देखिए ये मैंने ब्रेक दबा रखा था, ये मैंने ब्रेक छोड़ दिया। अब मैं क्या करूँगा, एक्सीलेटर को दबाऊंगा तो मेरा गाड़ी थोड़ा, देखिए आवाज़ आ रहा होगा। अब मैं क्या करूँगा, गाड़ी मुझे आगे लेनी है तो मैं धीरे धीरे क्लच को छोड़ूंगा और एक्सीलेटर हल्का दूंगा तो गाड़ी थोड़ा लोड लेने लगेगी। लोड लेने लगेगी तो मैं धीरे धीरे क्या करूँगा, ये हैंड ब्रेक को रिलीज कर दूंगा। मेरी गाड़ी आगे बढ़ने लगी, पीछे नहीं गई, आगे बढ़ने लगी। तो ऐसे हम गाड़ी को आगे ले सकते हैं। इस समय यदि हम चढ़ाई पे हैं, सामने चढ़ाई है, ये हमने ब्रेक लगा लिया। अब मैं यदि गाड़ी को ब्रेक छोड़ता हूँ, ये मैं ब्रेक लगा ली, मेरे को ज़रूरत पड़ी, मैंने गाड़ी का ब्रेक लगा लिया। अब लेकिन मेरे को आगे बढ़ना है तो मैं जैसे ही ब्रेक छोड़ूंगा गाड़ी पीछे जाएगी। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए मैंने ये हैंड ब्रेक लगा ली। अब मैंने ब्रेक छोड़ दी, ये देखिए ब्रेक छोड़ दिया है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा एक्सीलेटर बढ़ाऊँगा और गाड़ी क्लच छोड़ूंगा हल्का सा और धीरे धीरे मैं हैंड ब्रेक छोड़ दूँगा। एक हाथ से स्टीयरिंग पकड़ूंगा, एक हाथ से हैंड ब्रेक पकड़ूँगा, ये मैंने छोड़ दिया, गाड़ी आगे बढ़ने लगी। तो एक तो ये तरीका है कि आप चढ़ाई पे हैं, ठीक है ना, तो आप हैंड ब्रेक का इस्तेमाल करके कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, अब मैं दूसरा तरीका बताने जा रहा हूँ। दूसरा तरीका ये कि आप गाड़ी क्लच पे ले लें। मान लीजिए इस कंडीशन में आपने गाड़ी रोक ली है, तो यदि सामने खड़ी चढ़ाई है और आपको गाड़ी रोकना पड़ जाती है,
जैसे मान लीजिए मेरे सामने से गाड़ी आ रही, मेरे को गाड़ी रोकना है, तो आप ब्रेक मत लगाइए। क्या कीजिए, हल्का सा एक्सीलेटर दीजिए और क्लच, हाफ क्लच पे गाड़ी रोकते हैं। ये देखिए, ये मैं ये हाफ क्लच पे गाड़ी रोकना है, तो इसमें क्लच का इसका कॉम्बिनेशन ऐसा बनाना है कि आपकी गाड़ी रुकी रहे। ये देखिए, मेरी गाड़ी अभी हाफ क्लच पर रुकी और धीरे धीरे जैसे पीछे आने लगा, हल्का सा क्लच, ये आपको कॉम्बिनेशन मिलाना पड़ेगा। ये देखिए, ये हाफ क्लच पे जब भी आपको गाड़ी ऐसे आगे लेनी है, ये देखिए मेरी हाफ क्लच पे गाड़ी, अब जब ले ली इंडिकेटर दे दीजिए, साइड में टर्न कर ली। लेकिन इसकी प्रैक्टिस के लिए आपको बहुत टाइम लगेगा, तो ये भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि हाफ क्लच पे गाड़ी कैसे रोक। यदि आप सामने चढ़ाई है, उस समय आप गाड़ी रोकते हैं, तो आपको क्या करना है, आप जैसे रोकेंगे तो आपको नेचुरली आप क्लच दबाएंगे, ब्रेक लगा लेंगे, ब्रेक लगाएंगे, क्लच दबा लेंगे। गाड़ी बंद भी हो सकता है बीच में, तो आपको क्या करना है, हैंड ब्रेक लगा के गाड़ी को रोक लेना है। क्योंकि आपके एक पैर तो होगा क्लच पेडल पे, दूसरा पैर होगा आपका ब्रेक पर। यदि ब्रेक पे आपका पैर है तो आप एक्सीलेटर पे पैर कैसे लाएंगे, तो ब्रेक पे से आप पैर हटा सकते हैं। उसके लिए आपको हैंड ब्रेक का इस्तेमाल करना होगा। अब हैंड ब्रेक का इस्तेमाल कर लेंगे, हैंड ब्रेक लगा लेंगे तो गाड़ी आपकी रुक जाएगी और आप ब्रेक पेडल से पैर हटा के एक्सीलेटर पर लगा सकते हैं। उसके बाद आपको जब गाड़ी आगे उठानी है तो क्या करेंगे, सबसे पहले क्लच आपका दबा हुआ है दूसरे पैर से, आपने एक्सीलेटर पैर रख लिया, थोड़ा सा एक्सीलेटर बढ़ा लीजिए, ज़्यादा नहीं, हल्का सा। वो प्रैक्टिस करेंगे तो आपको मालूम हो जाएगी। पर धीरे धीरे आप क्लच छोड़िए। जब गाड़ी थोड़ा लोड लेने लगे, हल्का सा उसमें गाड़ी में झटका आने लगे, तो आप एक हाथ हैंड ब्रेक पर रखिए और धीरे धीरे हैंड ब्रेक को रिलीज कर दीजिए। जैसे जैसे आप रिलीज करेंगे वैसे वैसे गाड़ी आगे बढ़ना चालू हो जाएगी। उस समय आप क्लच छोड़ने में जल्दबाजी ना करें, क्लच को आपको धीरे धीरे छोड़ना है। गाड़ी की स्पीड की आपको ट्यूनिंग करनी है, उसके बाद ही गाड़ी आगे आपको लेनी है। तो और हैंड ब्रेक भी उसी समय पूरा छोड़ना है। सामने सीधा ढलाई है तो कोई बात नहीं, लेकिन आगे मोड़ आ गया, 90 डिग्री मोड़ आ गया तो आपको डबल काम करना पड़ेगा, गाड़ी मोड़ना भी पड़ेगी, हैंड ब्रेक भी छोड़ना है और एक्सीलेटर का कॉम्बिनेशन क्लच के साथ जमाना पड़ेगा। वो सब प्रैक्टिस से होगा। लेकिन इसमें थीम बस इतना ही है कि हमको ब्रेक पेडल से हाथ हटाना है, उस समय हैंड ब्रेक का इस्तेमाल करेंगे। तो कभी मान लीजिए थोड़े समय के लिए रोकना है, मान लीजिए आपको जस्ट आपने सामने चढ़ाई है और कोई सामने आ गया है या आपको रोड खाली नहीं मिल रहा, आपको लेफ्ट या राइट टर्निंग करनी है, रोड बिजी है, तो उस समय आप हैंड ब्रेक भी लगा सकते हैं और क्लच पे भी गाड़ी रोक सकते हैं। लेकिन क्लच पे गाड़ी रोकने के लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा। क्लच पे भी गाड़ी रुक जाती है और ज़्यादातर जो हैवी व्हीकल्स हैं, जो टेंट ड्राइवर हैं, वो क्लच पे ही ज़्यादा गाड़ी रोक लेते हैं और बिल्कुल गाड़ी हिलती भी नहीं है। तो लेकिन ये प्रैक्टिस है, जैसा जैसा आप प्रैक्टिस करते जाएंगे सब परफेक्शन आते जाएगा। तो देख लीजिए, इसके लिए आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन खाली रोड होना चाहिए। खाली रोड है या जिस जगह आप प्रैक्टिस कर रहे हैं वो जगह खाली हो। ये जरूरी नहीं कि आपको मेन रोड भी प्रैक्टिस करनी है। यदि आपके घर के आसपास में कोई इंक्लाइंड है, वहाँ भी गाड़ी ले जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो बीच में आपको रोकने की प्रैक्टिस करनी है। तो आज की वीडियो में गाइड से इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी, आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे इससे मोटिवेशन मिलेगा, मैं और आपको इस तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहूँगा। तो अगली वीडियो में आपके लिए अपार्टमेंट के अंदर आपकी गाड़ी कैसे आपको लेफ्ट राइट टर्निंग करनी है उसके बारे में बताऊँगा, क्योंकि वहाँ जगह बहुत कम होती है, बहुत ही कम एरिया में आपको गाड़ी टर्न करनी पड़ती है। तो वो मैं आपको बताऊँगा, उसकी आप प्रैक्टिस कीजिए। ओके गाइस, थैंक्स।